सब्सक्राइब करें इजी न्यूज़ के चैनल को, साथ ही प्रेस करें बेल आइकन सबसे पहले वीडियो देखने के। हेलो फ्रेंड्स आज आपके लिए लाए हैं हमदर्द स्वादिन नेचुरल कफ एंड कोल्ड रेमेडी। आज हम इसके बारे में बात करेंगे कि बदलते मौसम में कैसे इसे इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि ये कफ एंड कोल्ड के लिए और काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। ये एक यूनानी प्रोडक्ट है जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और ये बहुत ही अच्छे तरीके से हमारे लिए वर्क करता है दोस्तों। जैसा कि इसमें आप देख रहे हैं कि सूथिंग इफेक्टिव रिलीफ फॉर श्योर थ्रोट कफ एंड ब्रोंकाइटिस। ये बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है दोस्तों। अक्सर देखते हैं कि जैसे जैसे मौसम बदलता है वैसे से हमें खांसी सर्दी इससे काफ़ी हमें नुकसान पहुंचता है। इसके लिए बहुत ही अच्छा ये स्वालिन टैबलेट है। इसकी नेट क्वांटिटी अगर बताएं तो दोस्तों ये 4 टैबलेट का होता है, जो कीमत है सिर्फ 4 रुपये। 4 रुपये इसकी कीमत है। 4 टैबलेट है जो बहुत ही अच्छा वर्क करता है। तो आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो इसका बेहतर फ़ायदा उठा सकते हैं दोस्तों। ये न्यू पैक में है हमदर्द का स्वालिन नेचुरल कफ रेमेडी, जो बहुत सारे जड़ी बूटियों से मिलके ये बना हुआ है। जैसे जैसे आप इसमें दर्शाया गया है कि कैसे कैसे ये काम करता है, थ्रोट में काम करता है और कफ में काम करता है दोस्तों। इसके अलावा और बहुत सारे खांसियों में ये जो होता है उसमें बहुत ही अच्छे तरीके से काम करता है। तो आप इसका फ़ायदा उठा सकते हैं दोस्तों। ये एक यूनानी प्रोडक्ट है जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और हमदर्द कंपनी द्वारा बनाई गई है। तो आप इसका इस्तेमाल करें और इसका बेहतर फ़ायदा उठाएँ। इसका प्राइस सिर्फ 4 रुपये। 4 रुपये में बहुत सारे आपको फ़ायदा मिल सकता है और इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप लाइक करें, शेयर करें और आगे जानने के लिए इजी न्यूज़ के चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।